इयररिंग्स, बैंगल्स, ब्रेसलेट, गोल्ड चेन, कित्थों मिलेगी लार्ज वैरायटी ते बेस्ट डील। जमजम ज्वेलर्स आओ, अपने मनपसंद गहने बेस्ट प्राइस पे लेके जाओ। वाइड वैरायटी एंड फैबुलस प्राइस ले याद रखो एक ही नाम, जमजम ज्वेलर्स। गोल्ड, डायमंड, सिल्वर ज्वेलरी ले भरोसे वाला नाम, जमजम ज्वेलर्स। सोने ते चांदी दे गहने 22 कैरेट, 21 कैरेट, 18 कैरेट, ਇਹ ਗਹਿਣੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਵੀ ਨੇ ਤੇ ਰਿਪੇਅਰ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। कॉल करो 5147996666 514 3576 बुलेवर्ड, सोविनर, लवाल। टॉर बन जाओगी, पर ओ किस तरह? रेस्टोरेंट इंडिया मोबिलाज ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟੀ ਕਰਕੇ। न ऐसा की खास है रेस्टोरेंट इंडिया बोगलाज क्योंकि ਉੱਥੇ ਮਿਲਦਾ लैम्ब कबाब, चिकन कबाब, चिली चिकन, फिश पकौड़ा, पनीर पकौड़ा, चिकन एंड चीज करी, पनीर कढ़ाई, पालक पनीर, वेज ਤੇ नॉन वेज ਖਾਣਿਆਂ ਦੀ 100% ਗਾਰੰਟੀ। 200 ਤੋਂ ਵੱਧ ਬੰਦਿਆਂ ਲਈ ਪਾਰਟੀ ਹਾਲ ਪਾਰਟੀ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕੇਟਰਿੰਗ ਦੇ ਲਈ ਕਾਲ ਕਰੋ 272 2400 272 58 47। आज ही पहुंचो 640 चैरी पार्क एक्सटेंशन। जब कोई बात बिगड़ जाए, कोई मुश्किल पड़े, और आप सुन रहे हैं रेडियो हम सफर। दोस्तों दिवाली आ रही है और दिवाली पर स्पेशल ऑफर भी आने स्टार्ट हो चुकी हैं। बम्बई ग्रिल है जो कि वर्डन में है और उन्होंने हॉलीडे स्पेशल ऑफर लिए हैं। 10 लोगों का खाना आपको $100 में मिलेगा और इसमें 8 से 10 आइटम भी मौजूद होंगे। 10 लोगों का खाना ठीक ठाक, इसको हम देखें तो हमें फ़ायदा होने वाला है क्योंकि इसमें टेक आउट आप लेंगे 10 लोगों के खाने में 8 से 10 आइटम भी मौजूद होंगे और ये स्पेशल ऑफर दे रहे हैं बम्बई ग्रिल वाले। आप उनका एड्रेस नोट कर लीजिए 4631 बुलेटिन स्ट्रीट वर्डन और फ़ोन नंबर है 5147673737 5147673737 और इसके अलावा स्पेशल जो ऑफ़र आ चुकी है उन्होंने जनाब आपके लिए पनीर टिक्का, चिकन टिक्का, तंदूरी चिकन, बटर चिकन और टिक्का।
ਦੇਸੀ ਗਰੋਸਰੀ ਲਈ ਆਓ ਮਾਰਸ਼ੇ ਮੁਲਤਾਨੀ ਤੇ ਦੇਸੀ ਗਰੋਸਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਚਿਕਨ ਅਤੇ ਗੋਟ ਮੀਟ ਵੀ ਲਓ ਬੀਫ ਨਹੀਂ ਵੇਚਿਆ ਜਾਂਦਾ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਸਿਲਾਈ ਵਾਲੀ ਮਸ਼ੀਨ ਵੀ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ ਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਮੌਸਮ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਗੋਲ ਗੱਪਿਆਂ ਦਾ ਆਨੰਦ ਮਾਣੋ ਮਾਰਸ਼ੇ ਮੁਲਤਾਨੀ 544 ਜੈਰੀ ਵੈਸਟ Park Extension. Call 514-279-4646. या फिर call Happy Multani 514-998-8009 514-998-8009. क्या आपका कोई बिजनेस है और आप परेशान हैं कि अकाउंट रिसीवेबल बढ़ते जा रहे हैं और क्लाइंट पेमेंट क्लियर करने में देर लगा रहे हैं और इनवॉइसेस पाइल अप होते जा रहे हैं तो आप अपनी सभी इनवॉइसेस दें जेडी फैक्टर को और रिसीव करें पेमेंट राइट अवे आपके बिजनेस की इनवॉइसेस अब हफ्तों और महीनों के बजाय होगी झटपट क्लियर कॉल जेडी फैक्टर 1-800-263-0664 1-800-263-0664 सुनो आज की पार्टी में सबकी नजरें मुझ पे लगी हुई थी अच्छा ऐसा क्यों क्योंकि मैंने सिंगापुर का हार और दुबई की चूड़ियाँ और अंगूठियाँ जो पहनी हुई थी तुम सिंगापुर गई थी नहीं ये जेवर तो मैंने अल नजफ ज्वेलर्स से लिया है अल नजफ ज्वेलर्स के पास बहुत क्वालिटी का जेवर और साथ ही वो पुराना जेवर खरीदते और टूटे हुए जेवर की मुरम्मत भी करते हैं जमुर्द अकीक और फरोजा की बेहतरीन वैरायटी मौजूद है 1020 जनता लॉन और फोन नंबर है 5144950101 विदेशी रेस्टोरेंट एंड स्वीट शॉप ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹਨ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਉਹੀ ਦੇਸੀ ਸਵਾਦ ਹੁਣ ਮੌਂਟਰੀਅਲ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣਗੀਆਂ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਮਿਠਾਈਆਂ ਖੋਏ ਦੀ ਬਰਫੀ ਫਲੂਦਾ ਕੁਲਫੀ ਦੇਸੀ ਘਿਓ ਦੀਆਂ ਜਲੇਬੀਆਂ ਅਤੇ ਸਟਰੀਟ ਫੂਡ ਉਹ ਵੀ 100% ਵੈਜੀਟੇਰੀਅਨ ਐਡਰੈਸ 9524 Boulevard Gold West Yafon कॉल करो 514-684-0007 514-684-0007 ਕੰਮ ਕਰਨ ਲਈ ਫਰੰਟ ਡੈਸਕ ਤੇ ਵਰਕਰ ਦੀ ਵੀ ਲੋੜ ਹੈ विदेशी स्वीट एंड रेस्टोरेंट प्योर वेजिटेरियन खाना ते ताजियां मिठाइयां ते देसी घिओ दियां जलेबियां बहुत ही स्पेशल प्राइस च नमस्ते दोस्तों मैं हूं शान और आप सुन रहे हैं रेडियो हम सफर क्रिकेट मैच की बात कर लेते हैं क्योंकि श्रीलंका और न्यूजीलैंड दोनों का आपस में आज मैच था श्रीलंका ने पहले बैटिंग की 171 रन उन्होंने बनाए 10 खिलाड़ी आउट हुए 46 ओवर कंप्लीट किए 47वें ओवर की चौथी बॉल पर के उनका गेम खत्म हो गया 171 ओवर आ चुके थे 171 और 172 का टारगेट था न्यूजीलैंड के लिए न्यूजीलैंड ने 23 ओवर अपने कंप्लीट किए और 24वें ओवर की सेकेंड बॉल पर 5 खिलाड़ियों के नुकसान के साथ वो आज का मैच जीत चुके हैं क्योंकि बड़ा ही टारगेट आसान था 171 बहुत ही आसान था और 172 उन्होंने बनाए आज का मैच उन्होंने अपने नाम कर लिया और अब टाइम हुआ चाहता है कि आपको खबरों की तरफ ले चले ब्रेक लेते हैं और उसके बाद 12 बजे हिंदी में खबरें सुनिएगा खबरों के बाद आते हैं तो लिस्ट है हमारे पास पूरी फरमाइश की वो प्ले करते हैं नेक्स्ट आवर में मॉन्ट्रियल में बेस्ट ट्रेल फोन डील के लिए याद रखें नाम अब्दुल रहमान हेवी डेटा यूजर है आप स्टूडेंट है या बिजनेस ओनर है या लेना चाहते हैं कोई नया प्लान या फिर पुराने प्लान को ही चेंज करना चाहते हैं तो कांटेक्ट करें अब्दुल रहमान से फाइडो रोजर्स एंड चैटर के ऑथराइज्ड डीलर अब्दुल रहमान पहुंचे 6700 कोट दनीज इन प्लाजा कोट दनीज कांटेक्ट करें 514-629-0000 और 514-638-2222 सतगुरु की सेवा हर साल की तरह सिख विजन एसोसिएशन वालों खूनदान कैंप लगाया जा रहा है जो कि 1984 ਦੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਹੈ ਇਹ ਖੂਨਦਾਨ ਦਾ ਕੈਂਪ ਦਿਨ ਐਤਵਾਰ ਸੰਡੇ